मोहिंदर ठार वर्सेस ट्रैक्टर। मैं हूँ मोहिंदर ठार। और मैं हूँ महेंद्र डॉक्टर। अरे भोसड़ी वाले, मुझसे पंगा लेने आए तू? तुम जानते हो मैं कौन हूँ? हाँ चल तू आना। मेरा कंपनी इंडिया का है और तुम्हारा? मेरा कंपनी भी इंडिया है। मेरा कंपनी स्टार्ट हुआ 1945 साल में। मेरा कंपनी स्टार्ट हुआ 1812 साल में। मुझको जो लोग पसंद करते हो उस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और मुझको जो लोग पसंद करते हो लाइक सब्सक्राइब दोनों ही कर दो।